यदि आप भी मौसम बदलते ही बार बार बीमार पड़ते हैं, कोल्ड हो जाता है, कफ हो जाता है, इम्यूनिटी बहुत वीक हो गई है, जैसे कि आजकल वेदर चेंज है, ह्यूमिड बहुत जाता है, तो इस मौसम में बार बार छींके आना, इस तरीके की परेशानियां बढ़ रही है। तो यदि आप चाहते हैं कि ये परेशानी आपको ना हो तो आज का वीडियो पूरा देखें, जो कि आप सिर्फ बैठ के कर सकते हैं। सभी योग साधकों को मेरा नमस्कार, मैं आपका स्वागत करती हूँ योगा वेलनेस पर। आज हम सीखेंगे 3 बेहद असरदार प्राणायाम जो कि आपकी रेस्पिरेटरी हेल्थ को एकदम दुरुस्त करने में मदद करेंगे। ये सीजन का कोल्ड, कफ, वेदर चेंज होना, बीमार पड़ना, बुखार होना, इस तरीके की कोई भी समस्या आपको नहीं आएगी। मेरे साथ प्रैक्टिस करें। पहला अभ्यास है हमारा कपाल भाती क्रिया। कपाल भाती को क्रिया कहा गया है, पहले सीख ले कैसे करना है, उसके बाद बताऊंगी क्या क्या कॉन्ट्राइंडिकेशंस हैं। कपाल भाती यानी कि फोर्सफुल एक्सलेशंस। इनहेलेशन पे आपको ध्यान नहीं देना है। इनहेल इसमें अपने आप हो जाता है, जो इनहेल है वो पैसिव है और जो एक्सहेल है वो एक्टिव है। कैसे करें? अगर आप बिगिनर हैं तो अपने पेट पे अपने दोनों हाथों को रख भी सकते हैं, अदरवाइज आप ज्ञान मुद्रा में अपने नीज पर रख लें या घुटनों पर रख दें। जब आप एक्सेल करेंगे तो आपकी बैली अंदर की तरफ जाएगी। प्राणायाम आंखें बंद करके करते हैं। पूरा पोस्चर आपका बैक का परफेक्ट होना चाहिए, कमर, गर्दन सब एक लाइन में होना चाहिए। ये छोटी छोटी बातें हमें पता है, डिटेल्ड वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी। कपालभाति इनहेल करें, इस तरीके से आपको एक राउंड में 10 से 15 स्ट्रोक लगाएं। अगर आप प्रैक्टिशनर हैं तो एक राउंड में 30-40 स्ट्रोक भी लगा सकते हैं और कम से कम 5 राउंड दोहराएं। आप धीरे धीरे अपनी प्रैक्टिस को इंक्रीज कर। जब आप कपालभाति क्रिया करते हैं तो ये टॉक्सिन्स को आपके नेजल कैविटी के द्वारा बाहर करते हैं, लंग्स की कैपेसिटी बढ़ाते हैं, ब्रीदिंग कैपेसिटी बढ़ती है, जिससे हमारा रेस्पिरेटरी सिस्टम हेल्दी होता है। दूसरा प्राणायाम है हमारा भस्त्रिका प्राणायाम। इसको करने के बाद कॉन्ट्राइंडिकेशंस बताऊंगी क्योंकि दोनों के लगभग सेम ही हैं। भस्त्रिका प्राणायाम में आपका इनहेल और एक्सेल दोनों एक्टिव है। भस्त्रिका प्राणायाम को करने के 2 तरीके हैं। आप इस तरीके से हाथों के मूवमेंट के साथ भी कर सकते हैं, या आपके कंधों को भी स्ट्रॉन्ग करता है और आर्मपिट फैट को कम करता है और चेस्ट को ओपन करने में मदद करता है। और आप विदाउट हैंड मूवमेंट्स के इस तरीके से भी कर सकते हैं, जिनको कंधों में दर्द है, जो हाथों का मूवमेंट नहीं करना चाहते। चलिए, हाथों को इस तरीके से रखें। इनहेल करेंगे हाथ ऊपर और एक्सेल करते हुए नीचे। स्टार्ट। यहाँ भी एक राउंड में आपको 10 से 15 स्ट्रोक लगाने हैं और इस तरीके से 5 राउंड कम से कम करें। आप स्ट्रोक्स बढ़ा भी सकते हैं अगर आप प्रैक्टिशनर। कफ को रिलीज करने में मदद करता है, नेजल कैविटी को क्लियर करता है, हमारी इम्यूनिटी को बूस्ट करता है और इसके साथ ही ये आपकी थकान को दूर करके एक बिल्कुल नई एनर्जी आपके अंदर भर देता है, जिससे आप बिल्कुल भी लेजी फील नहीं करते हैं। तो ये हुआ कपालभाति क्रिया और भस्त्रिका प्राणायाम। ओवरऑल रेस्पिरेटरी हेल्थ को मेंटेन करते हैं। बात करते हैं ये दोनों प्राणायाम किसको नहीं करने हैं। यदि आपको हाई बीपी का इश्यू है तो ये दोनों प्राणायाम आप नहीं करेंगे। नोज ब्लीडिंग होती है, वर्टिगो यानी कि चक्कर आने की समस्या है, तब भी आपको ये दोनों प्राणायाम नहीं करने हैं। और साइनस का इन्फेक्शन यदि बहुत बढ़ा हुआ है तब भी ये दोनों प्राणायाम को आप अवॉइड करें। बाकी आप कर सकते हैं। स्लो स्ट्रोक कर लें कपालभाति में, पहले धीरे धीरे आप स्पीड बढ़ा सकते हैं। ऐसे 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 करने की जरूरत नहीं है, बॉडी आपकी स्टेबल रहेगी। तीसरा प्राणायाम करेंगे अनुलोम विलोम प्राणायाम, जो कि हर कोई कर सकता है, कोई कॉन्ट्राइंडिकेशंस नहीं है। आपकी 72,000 नाड़ियों की शुद्धि करता है और आपकी इम्यूनिटी को, रेस्पिरेटरी सिस्टम को स्ट्रेंथन करता है।
जितनी भी बीमारियों का आप नाम ले सकते हैं, अनुलोम विलोम उनमें फायदा देता है, क्योंकि ये हमारी ईड़ा और पिंगला दोनों नाड़ीज को बैलेंस करता है, यानी कि लेफ्ट और राइट साइड का जो हमारा बॉडी है उसमें बैलेंस लाता है, और लेफ्ट और राइट ब्रेन हेमिस्फीयर को भी ये बैलेंस करता है। सीखते हैं कैसे करना है। लेफ्ट हैंड इन ज्ञान मुद्रा, टचिंग द टिप ऑफ इंडेक्स फिंगर एंड थंब, place it on your knees, palms facing towards the ceiling. Right hand Vishnu mudra, first two fingers touching the base of thumb and place it around your nostrils. आंखें बंद करके करें, मुझे वीडियो बनाना है इसलिए मैं आईज ओपन रखती हूँ। चलिए देखते हैं कैसे करना है। राइट नोस्ट्रिल को क्लोज कर दे राइट थंब से और इनहेल करें लेफ्ट से। लेफ्ट को क्लोज करें रिंग फिंगर से और राइट से एक्सेल कर दे। राइट से इनहेल करें, राइट को क्लोज कर दे थंब से और लेफ्ट को ओपन करके लेफ्ट से एक्सेल करें। ये एक राउंड है अनुलोम विलोम प्राणायाम का। ऐसे कम से कम आपको 21 राउंड लगाने हैं। अनुलोम विलोम का कोई टाइम फिक्स नहीं है, 5 मिनट, 10 मिनट, 15 मिनट आप आराम से बैठ के इसे कर सकते हैं, फायदे ही फायदे होंगे। एक बार फिर से रिपीट कर देती हूँ। लेफ्ट से इनहेल करें, राइट से एक्सेल, राइट से इनहेल, लेफ्ट से एक्सेल। ये प्रोसेस चलता रहेगा। अगर आपको या आपके परिवार में या दोस्तों में किसी को इस तरीके की समस्याएं हैं, जो मौसम बदलने पे बार बार बीमार पड़ते हैं, कोल्ड कफ से हैरान परेशान रहते हैं, साइनस का इश्यू है, तो ये वीडियो आप उनके साथ शेयर कर दें और मेरे चैनल योगा वेलनेस को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दें।